A very good morning to all of you. Welcome you all in class 11th economics. So as you know that in the last class we have started the chapter 7 of your microeconomics, that is concept of the revenue. So in the last class we have already discussed about the what is the meaning of the revenue and what are the different aspects of the revenue, that is TR, AR and MR. So in today's class we are going to discuss about the relationship between TR, AR and MR in the case of perfect competition. Okay, so let's get started. One is that is relationship between, okay, so first of all that relationship between the TR, AR and MR, okay, relation padhenge kiska, total revenue, marginal revenue and the average revenue, ye teeno ka. So there are different forms of market, market ke different forms hote hain, jaise aapka kya hai, perfect competition hai, monopoly is there, monopolistic market, duopoly, oligopoly and so on. So we have to study the relation of the TR, AR and MR in the case of perfect competition, in the case of monopoly and in the case of monopolistic market, right? So firstly we will deal with the relationship among TR, AR and MR. So the topic is here, relationship between TR, total revenue, AR, average revenue and MR, marginal revenue. Okay, so let us discuss the relation between the TR, AR and the MR. So first of all, in the case of specific analysis, so change in revenue curves will depend upon the manner which on which price level changes in the market. कि जो भी revenue curve है वो उसमें जो भी changes होगा it totally depend कि price level में कितना change हो रहा है, ठीक है. जिस हिसाब से price level में change होगा उसी के according क्या होगा कि आपका रेवेन्यू कर्व में भी चेंज होगा. सो रिलेशनशिप बिटवीन टीआर, एआर एंड एमआर डिपेंड्स अपॉन द फॉर्म्स ऑफ द मार्केट. कि कैसा रिलेशन होगा टीआर का, कैसा एमआर एंड कैसा एआर का रिलेशन होगा, इट टोटली डिपेंड्स अपॉन द फॉर्म्स ऑफ द मार्केट. कि कैसा फॉर्म्स ऑफ मार्केट है, ठीक है. फिर बात करते हैं अगर हम लोग, सो रिलेशनशिप ओके फॉर्म्स ऑफ मार्केट. सो देयर आर डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मार्केट. फर्स्ट वन है आपका परफेक्ट कॉम्पिटिशन. परफेक्ट कॉम्पिटिशन. सेकेंड वन इज मोनोपोली एंड द थर्ड इज मोनोपोलिस्टिक. ओके, सो थ्री काइंड्स ऑफ द मार्केट्स आर देयर, परफेक्ट कॉम्पिटिशन, मोनोपोली एंड द मोनोपोलिस्टिक. सो रिलेशन ऑफ द टी आर, ए आर एंड एम आर इन द डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ मार्केट, देयर विल बी द डिफरेंट रिलेशन. ओके, सो फर्स्टली वी विल डील विद द रिलेशनशिप बिटवीन द टी आर, ए आर एंड एम आर इन द केस ऑफ द परफेक्ट कॉम्पिटिशन. कि परफेक्ट कॉम्पिटिशन के केस में कैसा रिलेशन होगा टी आर का, टोटल रेवेन्यू, मार्जिनल रेवेन्यू एंड द एवरेज रेवेन्यू, ठीक है. So relationship between TR, AR and MR in perfect competition. In perfect competition. TR, AR और MR का relation perfect competition में कैसा होगा? So firstly we will deal with the what is perfect competition. Simply we know that ki what is the perfect competition. So perfect competition we have already discussed about the different features of the perfect competition. So perfect competition is the market where the large numbers of buyers and the sellers are present in the market. Next when they produce the homogeneous product, okay, so they produce, that means all the sellers and the all the sellers sell the identical products, means they sell the same kind of the product. Next there is free entry and the exit of the firms. Firms may enter or firms may exit.
Next one is buyers and the sellers have the perfect knowledge about the market. All the buyers as well as all the sellers have the perfect knowledge about the market. So what is the price which has prevailed in the market, and the price of the product is determined by the industry. Okay, so what will be the price of the product? So it will determine with the help of the industry. So all the firms will not determine the what will be the price of the product. So price will be determined with the help of the industry. And now the term is, what is industry? So industry is the group of firms is known as the industry. ठीक है, industry किसको कहते हैं? जो भी different firms हैं. For example, firm A, firm B, firm D, firm E, and so on. So there is a 10 firms are there. So if we merge or we will combine the all the firms, so it will need to be industry. Okay? So firm, now we know what is firm. So firm is any kind of the enterprises which help to produce the commodity. जो क्या करती हैं? Commodities को produce करती हैं. So if we merge, if we combine all the firms, so it will become the industry. So the price of the product in the market, so the price of the product is determined with the help of the industry. So not any single firm will decide the price of the product. Okay? Just say if there are firm A, firm B, firm C. Okay? So these firms will not decide the price of the product. Not even A, not even B, not even C. मतलब फॉर्म ए प्राइस नहीं डिसाइड कर सकती, फॉर्म बी प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती, फॉर्म सी प्राइस डिसाइड नहीं कर सकती. अब इन फॉर्म्स को मिला के जो एक इंडस्ट्री बनेगी, वो इंडस्ट्री ही ये सारे ही डिफरेंट फॉर्म्स के प्राइस को डिटरमिन करेगी कि प्राइस फॉर्म ए का क्या होगा, बी का क्या होगा, सी का क्या होगा. सो अकॉर्डिंग टू द इंडस्ट्री, सो द प्राइस विल रिमेन द सेम फॉर ऑल द इंडस्ट्रीज. क्या करेगी इंडस्ट्रीज का कोई भी ऐसा बायसनेस नहीं होगा कि वो किसी फॉर्म को प्राइस ज़्यादा करेगी और किसी फॉर्म का प्राइस कम करेगी. वो क्या करेगी, प्राइस क्या है, ए फॉर्म ए हो चाहे फॉर्म बी हो, फॉर्म सी हो, सबके लिए प्राइस क्या होगा, वो सेम ही होगा. ठीक है, सो द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट इज डिटरमाइंड बाय द इंडस्ट्री. तो जो भी प्राइस होगा प्रोडक्ट का, वो कौन डिटरमाइन करेगा, इंडस्ट्री करेगी. ठीक है, सो अ फॉर्म हैज नो कंट्रोल ओवर द प्राइस. कोई भी फॉर्म है, फॉर्म ए हो, फॉर्म बी हो या फॉर्म सी हो, इन फॉर्म्स का कोई भी कंट्रोल प्राइस के ऊपर नहीं है. ठीक है, तो जो भी प्राइस डिटरमिन होगा विद द हेल्प ऑफ द इंडस्ट्री. सो दैट इज व्हाई द प्राइस एंड द एआर ऑफ द कमोडिटी रिमेन्स द सेम. इसीलिए क्या होता है, जो भी प्राइस है और जो भी एवरेज रेवेन्यू है, जो अभी मैंने बताया था, प्राइस और एवरेज रेवेन्यू क्या होता है, वो हमेशा ही सेम होता है. ठीक है, ये होता है कंसेप्ट कि प्राइस मींस द प्राइस द एनी कंज्यूमर इज रेडी टू पे फॉर परचेजिंग द कमोडिटी, एंड एआर इज द अमाउंट यूनिट ऑफ आउटपुट और अमाउंट एनी प्रोड्यूसर अर्न फ्रॉम सेलिंग दिस प्रोडक्ट और द हर प्रोडक्ट. कि कोई भी प्राइस क्या है जो कंज्यूमर पे कर रहा है फॉर सैटिस्फाइंग हिज और हर नीड्स, एंड द एआर इज द पर यूनिट. किसी भी प्रोड्यूसर को कितना रेवेन्यू मिल रहा है उसको बोलते हैं एआर. इसीलिए क्या होता है कि पी इज इक्वल टू एआर. प्राइस कितना होता है, एआर के इक्वल होता है. सो फर्स्टली वी विल डील विद दी व्हाट आर द डिफरेंट फीचर्स ऑफ द परफेक्ट कंपटीशन. सो इन द केस ऑफ परफेक्ट कंपटीशन, फर्स्ट वन इज देयर आर लार्ज नंबर ऑफ बायर्स एंड द सेलर्स इन द मार्केट. मार्केट में क्या होगा, लार्ज नंबर ऑफ बायर्स होंगे और लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स विल बी देयर. नेक्स्ट वन भी, ऑल द सेलर विल सेल द आइडेंटिकल प्रोडक्ट. जितने भी सेलर्स हैं मार्केट में, वो क्या करेंगे, एक जैसा काइंड ऑफ प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करेंगे. थर्ड वन इज दैट इज देयर इज फ्री एंट्री एंड द एग्जिट ऑफ द फॉर्म्स. फॉर्म्स मे एंटर इफ द प्रॉफिट इज मोर, और फॉर्म मे एग्जिट द फॉर्म, फॉर्म मे एग्जिट द इंडस्ट्री इफ देयर इज loss prevailing in the market, right? So our next one is the all the buyers and the sellers have the perfect knowledge about the market. जो buyer हैं और जो seller हैं, उनके पास क्या है, perfect knowledge है product की और price की, as well as the all the price is determined by the industry and firms has no control over the price.
That is why the price and the AR is equal to the each other. And in the case of perfect competition, there is price is determined by the price is determined by the industry, and in the perfect competition, the price is remains same for all the firms. इस केस में क्या होगा? इस केस में क्या होगा? जो प्राइस है वो कांस्टेंट रहेगी सारे ही फॉर्म के लिए, ठीक है? Now let us deal with the we will take the one table and on the basis of that table we will draw a diagram. After that we will discuss the relationship between all three. Okay? तो सबसे पहले क्या करते हैं हम एक टेबल लेते हैं. टेबल है आपका क्वांटिटी सोल्ड, क्वांटिटी सोल्ड. नेक्स्ट वन इज AR, TR और MR. AR एवरेज रेवेन्यू इज ऑल्सो नोन एज प्राइस. नेक्स्ट इज TR और MR. Quantity sold is 1 to 5, 1, 2, 3, 4 and 5, right? AR average revenue ले लेते हैं, average revenue. So it will be the remain same as I told because all the prices determined by the industry. तो कोई भी industry क्या है कि वो कोई बायसनेस नहीं करती कि किसी फॉर्म के लिए ज्यादा प्राइस करेगी किसी फॉर्म के लिए कम करेगी. तो प्राइस क्या है? डिटरमिन इंडस्ट्री का रही है, तो सबके लिए क्या होगी? वो कांस्टेंट एंड द सेम. और आपको बता दिया था कि प्राइस क्या होती है? एवरेज रेवेन्यू के इक्वल होती है. प्राइस वो प्राइस है जो कोई भी कंज्यूमर रेडी है पे करने के लिए. ए आर वो है जो कोई भी प्रोड्यूसर कमोडिटी को सोल्ड कर रहा है पर यूनिट उसको जो भी इनकम मिल रही है. जैसे मैंने एक चॉकलेट परचेस किया, एक चॉकलेट परचेस करने पे 10 रुपीज मेरा प्राइस हुआ और वही 10 रुपीज किसी भी प्रोड्यूसर को मिल रहा है एज अ रेवेन्यू क्योंकि उसने एक यूनिट आउटपुट को सोल्ड किया. इसीलिए पी प्राइस किसके इक्वल हो जाता है? एवरेज रेवेन्यू. ठीक है, टोटल रेवेन्यू क्या होता है? टोटल रेवेन्यू पर यूनिट आउटपुट के इंक्रीज होने के साथ टोटल यूनिट इंक्रीज करता है 10, 20, 30, 40, 50. ठीक है, आउटपुट इंक्रीज कर रहा है. अब एम आर निकालेंगे. एम आर करता है इट इज द डिफरेंस. सो 20 माइनस 10, 10, 10, 10, ये सब पे सेम हो जाएगा. नाउ सबसे पहले इसका डायग्राम को हम लोग बनाते हैं. डायग्राम को बनाने के बाद हम क्या करेंगे? इसके रिलेशन को पढ़ते हैं. इधर हो जाएगा आपका आउटपुट और द क्वांटिटी सोल्ड. इधर हो जाएगा टीआर, एआर एंड एमआर. ठीक है, सो 1, 2, 3, 4 एंड 5. इधर ले लेते हैं 10, 20, 30, 40 एंड 50. ठीक है, सो आप पहले सबसे पहले एआर को देख लेते हैं. एवरेज रेवेन्यू हर एक पे 10 है, हर एक यूनिट लेवल ऑफ आउटपुट पे 10 है और आपका एमआर भी 10 है. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एआर एवरेज रेवेन्यू इज इक्वल टू मार्जिनल रेवेन्यू. ठीक है, एआर इज इक्वल टू एमआर.
अब यहाँ पे देखो जो टोटल रेवेन्यू है, अगर जीरो लेवल ऑफ आउटपुट है तो रेवेन्यू भी क्या होगी, जीरो। ये भी जब कुछ प्रोड्यूस नहीं हो रहा तो इनकम भी जीरो होगी। इसीलिए ये जो पॉइंट है वो आपका ओरिजिन से शो हो रहा है, नहीं तो आप ऐसे भी बना सकते हो, वन पे टेन, टू पे ट्वेंटी, थ्री पे थर्टी, फोर पे फोर्टी, फाइव पे फिफ्टी। सो ये हो गया आपका टोटल रेवेन्यू, ठीक है। सो इफ देयर इज, इफ द क्वेश्चन आस्क अबाउट द, एक्सप्लेन द रिलेशनशिप बिटवीन द टी आर ए आर एंड एम आर इन द केस ऑफ परफेक्ट कॉम्पिटिशन, ठीक है। परफेक्ट कॉम्पिटिशन में आएगा तो सबसे पहले यू हैव टू एक्सप्रेस और एक्सप्लेन द सिचुएशन ऑफ द परफेक्ट कॉम्पिटिशन। आपको बताना पड़ेगा कि परफेक्ट कॉम्पिटिशन होता क्या, इसके फीचर्स बताओगे, फिर आप ये बताओगे कि प्राइस क्या होती है, प्राइस इज डिटरमिंड बाय की, जो भी इसके फाइव फीचर्स हैं वो, एंड देन यू हैव टू ड्रॉ स्केड्यूल, स्केड्यूल आपको बनाना, यू हैव टू मेक अ स्केड्यूल एंड आफ्टर दैट ड्रॉ एक डायग्राम बनाओगे जिसमें इन सारी चीज़ों को आप क्या करोगे, एक्सप्लेन कर दोगे, ठीक है। अब बात आती है कि यू हैव टू डिस्कस द रिलेशनशिप बिटवीन टी आर ए आर एंड एम आर। अब डायग्राम के बाद हम लोग क्या देखते हैं, उसका रिलेशन देखते हैं। ठीक है, अब कह रहा है सबसे पहले हम लोग रिलेशन देखते हैं टी आर एंड एम आर का। पहला है आपका टी आर एंड एम आर, ओके। तो थोड़ा ध्यान से समझिएगा, कह रहा है व्हेन प्राइस रिमेन्स कॉन्स्टेंट फर्म कैन सेल एनी क्वांटिटी ऑफ द आउटपुट, ठीक है। टोटल रेवेन्यू एंड द मार्जिनल रेवेन्यू कह रहा है कि व्हेन प्राइस रिमेन्स द कांस्टेंट, जब क्या होती है प्राइस कांस्टेंट होती है, फर्म क्या करती है, फर्म कैन सेल एनी क्वांटिटी ऑफ द आउटपुट, फर्म कोई भी क्वांटिटी ऑफ आउटपुट को सेल कर सकती है एट द प्राइस फिक्स बाय द इंडस्ट्री, बिकॉज वो जो प्राइस कौन फिक्स कर रहा है, दैट प्राइस इज फिक्स बाय द इंडस्ट्री। सो एज अ रिजल्ट एम आर कर्व इज हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू द एक्स एक्सिस, इसी के लिए क्या है जो एम आर कर्व है वो क्या है, हॉरिजॉन्टल है एंड पैरेलल टू द एक्स एक्सिस है। क्यों है, क्योंकि जब प्राइस रिमेन कॉन्स्टेंट है, प्राइस तो यहाँ पे कॉन्स्टेंट है, तो कोई भी फॉर्म क्या है वो चाहे जितने भी आउटपुट को सोल्ड कर सकती है, ठीक है। फॉर्म कैन सेल एनी क्वान्टिटी ऑफ आउटपुट, फॉर्म कोई भी क्वान्टिटी ऑफ आउटपुट को सोल्ड कर सकती है, बिकॉज प्राइस कौन फिक्स कर रहा है, प्राइस इज फिक्स बाय द इंडस्ट्री, प्राइस फिक्स कौन कर रहा है, इंडस्ट्री फिक्स कर रही है। सो सिंस प्राइस ऑफ द कमोडिटी रिमेन्स द सेम, यहाँ पे देखिए जो प्राइस है ए आर और प्राइस है वो क्या है, वो हर एक लेवल ऑफ आउटपुट के इंक्रीज होने के साथ भी सेम ही है, सो एम आर इज कॉन्स्टेंट, दैट इज वाई एम आर यहाँ पे भी क्या है, कॉन्स्टेंट है। क्यों, क्योंकि जितना इंक्रीज होना चाहिए था हमेशा ही प्राइस में कोई भी चेंज नहीं आ रहा है, तो पर यूनिट जो भी चेंज हम देखेंगे उसमें भी कोई चेंज नहीं आएगा, ठीक है। सो टी आर कर्व इज पॉजिटिवली स्लोप्ड स्ट्रेट लाइन कर्व है, टी आर टोटल रेवेन्यू कर्व क्या है, पॉजिटिवली स्लोप्ड है, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। ये क्या फॉर्म कर रहा है, इट इज फॉर्मिंग दी 45 डिग्री, ये आपका 90 डिग्री, इसका हाफ करोगे तो 45, ये क्या कर रहा है 45 डिग्री बना रहा है, जो क्या शो करता है कि वॉट एवर वी हैव टेकन ऑन दी एक्स एक्सिस इज मस्ट बी इक्वल टू दी वॉट एवर वी हैव टेकन ऑन दी वाई एक्सिस, ठीक है। वो दोनों को ये शो करता है कि इक्वल हो रहा है, जो भी चेंजेस आ रहा है, ठीक है। फिर कह रहा है टी आर कर्व पासेस टू द ओरिजिन एज टी आर इज जीरो एट द जीरो लेवल ऑफ आउटपुट, कह रहा है कि टोटल रेवेन्यू कर्व क्या है वो, इट इज जॉइनिंग और इट इज गोइंग फ्रॉम द पॉइंट ऑफ द ओरिजिन, ये ओरिजिन से जा रहा है, यहां से देखिए ठीक है, ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन से जा रहा है। इस पॉइंट ऑफ ओरिजिन से जाने का मतलब क्या हो गया कि वेन आउटपुट इज प्रोड्यूस एट द जीरो, मतलब कोई भी प्रोड्यूसर अगर कुछ भी नहीं प्रोड्यूस कर रहा है, जीरो प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसका रेवेन्यू भी जीरो ही हो रहा है, ठीक है। इसीलिए ये पॉइंट ऑफ ओरिजिन से
ज़्यादा है। तो प्राइस उसमें एज प्राइस इज फिक्स्ड बाय द इंडस्ट्री, प्राइस फिक्स करती है इंडस्ट्री, इसीलिए प्राइस क्या होती है, इट विल रिमेन द सेम, वो हर एक सिचुएशन पे क्या होती है, वो सेम ही होती है। इसीलिए MR कर्व जो भी मार्जिनल रेवेन्यू है, चेंज हर बार चेंज आपको देखिए, चेंज हमेशा वही 10-10 का ही हो रहा है, इसलिए मार्जिनल रेवेन्यू में भी कोई चेंज नहीं हो रहा है विद द चेंज इन लेवल ऑफ आउटपुट। आउटपुट के लेवल के चेंज होने के साथ MR में कोई भी चेंज नहीं हो रहा है। TR क्या हो रहा है, TR इज द इंक्रीजिंग अपवर्ड स्लोपिंग है, जो कर्व है इसका वो अपवर्ड स्लोपिंग है, ऊपर की ओर जा रहा है, विच मीन्स दैट इफ देर इज चेंज इन लेवल ऑफ आउटपुट, इफ आउटपुट इंक्रीजेस टोटल रेवेन्यू ऑल्सो इंक्रीजेस। ठीक है, सो दिस इज द रिलेशन बिटवीन द TR एंड द MR, यही TR और MR का रिलेशन है। नेक्स्ट आता है रिलेशन ऑफ द AR एंड MR, एवरेज रेवेन्यू एंड मार्जिनल रेवेन्यू। ठीक है, एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू का क्या रिलेशन है, कह रहा है सिंस प्राइस रिमेन्स द सेम, क्या है कि प्राइस क्या है वो सेम हो रखी है, सो अ फर्म सेल मोर क्वांटिटी ऑफ आउटपुट एट द सेम प्राइस, प्राइस सेम है तो कोई भी फर्म क्या कर सकती है, ज़्यादा क्वांटिटी को सोल्ड कर सकती है एट द गिवन प्राइस, एक सेम प्राइस में वो ज़्यादा क्वांटिटी ऑफ आउटपुट को सोल्ड कर सकती है। इट मीन्स रेवेन्यू फ्रॉम द एडिशनल इक्वल इज इक्वल टू द AR, तो इसका मतलब ये हो गया कि जो भी एडिशनल वो सोल्ड कर रही है कोई भी फॉर्म, वो किसके इक्वल हो जा रहा है, उसको जो भी मार्जिनल रेवेन्यू मतलब कुछ भी एडिशनल उसका प्रोड्यूस करना वो किसके इक्वल हो जा रहा है, सेम एज द AR, कोई भी चेंजेस इसमें नहीं हो रहे, क्यों, क्योंकि प्राइस तो हमेशा सेम है, तो जब प्राइस हमेशा सेम है और कोई भी फॉर्म क्या कर सकती है, उसी सेम प्राइस पे चाहे जितना आउटपुट को वो प्रोड्यूस कर सकती है, दैट इज वाई जो MR कर्व है वो भी क्या है, हमेशा ही कांस्टेंट और सेम है। सो कह रहा है इन परफेक्ट कंपटीशन एनी अमाउंट ऑफ द कमोडिटी कैन बी सोल्ड एट द सेम प्राइस, कि परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है कि कोई भी अमाउंट ऑफ कमोडिटी का सोल्ड कर सकते हैं सेम प्राइस, अगर सेम प्राइस भी है तो फॉर्म्स आर फ्री टू सोल्ड एनी नंबर ऑफ द क्वांटिटी एट द सेम प्राइस, प्राइस आपकी क्या है, आउटपुट वो 1, 2, 3, 4, 5 एंड सो ऑन बढ़ा सकता है, बट प्राइस विल रिमेन्स द सेम, प्राइस हर एक सिचुएशन पे प्राइस क्या रहेगी, वो सेम ही रहेगी, प्राइस में कोई भी चेंजेस नहीं होगा। ठीक है, फिर कह रहा है कि हाँ TR increases at the same rate implying AR is equal to MR, और TR भी हमेशा सेम रेट से ही इंक्रीज हो रहा है, मतलब क्यों, क्योंकि हमेशा जो रेट है, रेट ऑफ चेंज वो हमेशा ही 10 है, तभी तो MR 10 आया ना, तो इसीलिए AR क्या है, एवरेज रेवेन्यू मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल हो रखा है। AR एंड MR कर्व कॉन्साइड इन द हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन पैरेलल टू द एक्स एक्सिस, AR एंड MR कॉन्साइड है हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन है विच इज पैरेलल टू द एक्स एक्सिस, वो एक्स एक्सिस के क्या है, पैरेलल है, एंड द डिमांड कर्व और द AR कर्व फेसिंग अ परफेक्टली कॉम्पिटिटिव मार्केट इज परफेक्टली इलास्टिक, और जो डिमांड कर्व को एवरेज रेवेन्यू कर्व बोलते हैं, ये क्या कर रहा है, ये परफेक्ट कॉम्पिटिशन को ही फेस कर रहा है, दैट इज वाई कर्व आपका पैरेलल हो गया है, पैरेलल होता है कर्व को क्या होता है, इट इज द परफेक्टली इलास्टिक, परफेक्टली इलास्टिक, जहां पे आपका ED इज इक्वल टू इनफाइनाइट, ED यहां पे किसके इक्वल होता है, इनफाइनाइट के इक्वल होता है। ठीक है, तो ये रिलेशन था आपका TR, AR और MR का। सो पहले हम लोग ये देखते हैं कि TR, AR और MR का परफेक्ट कॉम्पिटिशन वो सिचुएशन होता है जहां पे लार्ज नंबर ऑफ बायर्स एंड सेलर्स होते हैं मार्केट में, साथ ही साथ यहाँ पे होमोजीनियस प्रोडक्ट प्रोड्यूस होते हैं, जो प्राइस होती है वो कौन डिटरमिन करता है, प्राइस इज डिटरमिन बाय द इंडस्ट्री, प्राइस डिटरमिन करती है, बायर और सेलर को परफेक्ट नॉलेज होता है अबाउट द मार्केट, फ्री एंट्री एंड द एग्जिट है, फॉर्म आ भी सकती है, फॉर्म जा भी सकती है। फिर उसके बाद टेबल है जहाँ पे ये शो कर रहा है कि एवरेज रेवेन्यू प्राइस के इक्वल है, प्राइस में चाहे जितना भी चेंज आए, सॉरी आउटपुट में चाहे जितना भी चेंज आए, प्राइस हमेशा ही सेम रह रही है, इसीलिए मार्जिनल रेवेन्यू में भी कोई भी एडिशनल आउटपुट अगर प्रोड्यूस भी हो रहा है
तो हमेशा ही हमेशा कोई भी रेवेन्यू अगर एडिशनल आउटपुट प्रोड्यूस भी हो रहा है तो रेवेन्यू में चेंजेस हमेशा ही सेम आ रहा है. दैट इज वाई एवरेज रेवेन्यू इज इक्वल टू द मार्जिनल रेवेन्यू विच इज इक्वल टू द प्राइस. प्राइस के इक्वल है और टोटल रेवेन्यू कर्व क्या हो रहा है वो विद द इंक्रीज इन द लेवल ऑफ आउटपुट टी आर एस ऑल्सो इंक्रीजेज बट विद द सेम रेट. हमेशा सेम रेट से ही टी आर क्या हो रहा है वो इंक्रीज हो रहा है.